मोहम्मद सिराज की भी क्या कमबैक स्टोरी रही है। चैंपियंस ट्रॉफी से रोहित शर्मा ने मोहम्मद सिराज को ये कह के निकाल दिया था कि वो पुराने गेम से इफेक्टिव नहीं है, लेकिन फिर मोहम्मद सिराज ने अपने फिटनेस और कमजोरी पे खूब मेहनत की और आईपीएल 2025 में कमबैक किया। अब भले ही उन्होंने अपने पहले मैच में एक भी विकेट नहीं दिया, लेकिन फिर दूसरे ही मैच में मुंबई के खिलाफ रोहित शर्मा को क्लीन बोल्ड करके अपने कमबैक का आगाज कर दिया और फिर आरसीबी के सामने 19 रन देके 3 इंपॉर्टेंट विकेट लेके उनको हिला कर रख देते हैं। लेकिन अभी उनकी असली परफॉर्मेंस बाकी थी। हैदराबाद के सामने हैदराबाद के घर में अपने कैरियर का सबसे बेस्ट स्पेल डाल देते हैं और 17 रन दे करके 4 विकेट ले लेते हैं और ये सबको बता देते हैं कि मैं वो सिराज नहीं रहा जो पहले हुआ करता था। अब मुझे चाहे नई गेंद दो या फिर पुरानी गेंद दो, तबाही मैं दोनों से बचाऊंगा। वैसे अपने डीएसपी सर के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है।